حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله آل الله لا سيما بقية الله ولعنة الله على أعدائهم أعداء الله من يومنا هذا إلى لقاء الله. أما بعد، قال الله في كتاب حكيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين. صدق الله العلي العظيم. مؤمنين، یہ سورہ اعراف کا سلسلہ جاری اور ساری ہے. یہ جو آیت پڑھنے کا شرف حاصل کرا، یہ آیت نمبر 80 ہے، 80. تو اس کا ترجمہ اس طریق سے ہے، اور جب لوط نے اپنی قوم سے کہا کیا تم ایسا فحش کام کرتے ہو جو دنیا میں تم سے پہلے کسی نے نہیں کیا. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ سورہ اعراف میں پیغمبران کے قصے بیان کر رہا ہے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے لوط علیہ السلام کی قوم کے بارے میں گفتگو شروع کری، جس میں کہا کہ جب لوط علیہ السلام نے کہا کہ کیا اتتون فاحشۃ، مطلب اس طرح کی تم فاحش لے کے آتے ہو، اس طرح کی فاحش ہو جو کہ سے پہلے دنیا میں کبھی کسی نے کی نہیں، مطلب وہ لوگ ہوموسیکسوس تھے. تو اس وقت پہلی بار دنیا میں ہوموسیکسوالٹی انہوں نے شروع کری تھی، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس کو اتنا ناپسند کرا، کہا کہ اس سے پہلے اتنا عظیم گناہ کبھی ہوا ہی نہیں تھا. معصوم کا قول ہے کہ جب یہ فحش کام انجام ہوتا ہے تو اللہ کا عرش ہلتا ہے، اتنا فحش کام ہے، اتنا بڑا گناہ ہے کہ عرش ہلتا محسوس ہوتا ہے. کہا کہ ایسا تم نے حرکت کری ہے جو کبھی عالمین میں کسی نے نہ کری تھی، جہاں میں کسی نے کری تھی. پھر اللہ نے کہا انکم لتاتون رجال شہوت من دون نساء بل انتم قوم مسرفون، تم عورتوں کو چھوڑ کر مردوں سے اپنی خواہش پوری کرتے ہو. جو حقیقت کرتے ہو، حقیقت تو یہ ہے کہ تم لوگ حد سے گزرے ہوئے ہو. انکم لتاتون، یعنی تم ان کے پاس آتے ہو، آدمیوں پاس آتے ہو، رجالا شہوتا من دون النساء، مطلب عورتوں چھوڑ کر تم آدمی کے پاس آتے ہو. قرآن کی خوبصورتی یہ ہے کہ کبھی بھی ایسی کچھ نازک بات اللہ کرتا ہے تو ایک لحاظ کے ساتھ کرتا ہے، کھل کے نہیں کرتا. آتے ہو تو عورتوں چھوڑ کے آگے پاس آتی ہے، یہ خوبصورتی قرآن کی. کبھی بھی بات کو، ایسی بات جو سینسیٹیو ہو، وہ کبھی کھل کے نہیں کہتا ہے، تاکہ وہ ایک قرآن کی جو پاکیزگی ہو، اس کی شان ہے، اس کے حساب سے اللہ بات کرتا ہے. یہ تو خوبصورتی قرآن کی. تم آتے ہو ان کے پاس، مطلب کہ تم وہ حرکت کرتے ہو ہوموسیکسوالٹی. کہا کہ تم لوگ حد سے گزرے ہوئے. تو پھر قوم نے کیا جواب دیا؟ وما کانا جواب قومہ الا ان قالوا اخرجوہم من قریتکم انہم اناس یتطہرون. مگر ان کی قوم کا جواب اس کی سوا کچھ نہ تھا کہ ان لوگوں کو اپنی بستی سے نکال دو، یہ لوگ بہت پاک باز بنتے ہیں. ان کی حرکت ہی ایسی تھی، جب لوط علیہ السلام نے پوچھا، میرے پاس کوئی تھا ہی نہیں جواب. ایک تو کیا کہ جواب ہی نہیں تھا ان کے پاس، کیا کہیں گے. دوسرا یہ تھا کہ وہ لوگ زیادہ انٹرٹین بھی نہیں تھے. تو انہوں نے کہا کہ ان کو نکال دو وہاں سے. اور یہ دوسرا کہا کہ یہ لوگ بہت پاک بننا چاہتے ہیں، کیونکہ کیا تھا کہ لوط علیہ السلام اس جگہ کے نہیں تھے، وہ دوسری جگہ آئے تھے. تو بستی والے ان کو یہ پسند نہیں کرتے تھے، کہا کہ یہ تو آدمی یہاں کا نہیں، باہر کا آدمی. تو دوسرا کہا کہ تم، مطلب ان کو وہ الگ تھلگ سمجھتے تھے. تو کہا کہ لوگ اپنا بہت پاک سمجھتے ہیں، تو باہر نکالو. فانجینا ہو اہلہ الا امرتہ کانت من الغابرین. آخرکار ہم نے لوط اور ان کے گھر والوں کو نجات دی،
सिवा उनकी बीवी के जो पीछे रह जा रहा है उनमें से। ये कुरान की बहुत खूबसूरती है, मतलब कि वो औरत जो थी लूत अलैहि सलाम की जो ज़ुरिया थी वो हलाक हो गई थी उस इस हादसे में, वो हलाक हो गई थी, अल्लाह ने उसको हलाक करा, लेकिन कुरान की खूबसूरती को पीछे रह ज़्यादा हो जाती है खूबसूरती कुरान की। काला पीला अल्लाह, आप ये कुरान में पढ़ते हैं तो कि आपको खूबसूरती जितना कुरान पढ़ेंगे उसकी खूबसूरती उतनी ज़्यादा जाहिर होगी आप कहानत में। देखें आप कि इतनी मुकाम पर फाइज लूत अलैहिस्सलाम और नूह अलैहिस्सलाम, लेकिन क्या हुआ औरतों के साथ, क्या हुआ, मतलब कि अल्लाह ताला जिसको चाहता है हिदायत देता है, तो क्या और कितना अच्छा घर का माहौल होगा, लेकिन फिर भी उसके बाद भी अगर आपका नफ्स खराब है, आपका अगर आपको अल्लाह हिदायत न दे रहा क्योंकि आपने कोशिश न करी, तो फिर कुछ भी नहीं हो सकता। अगर मोमिन के घर में अगर बच्चा पैदा हुआ है तो मतलब इंसान को बहुत होशियार रहना चाहिए कि हमको हमारी बड़ी जिम्मेदारी कि वो मोमिन हो, हमारी जिम्मेदारी उसको बेटे कुरान पढ़ा, या ये वादन की जिम्मेदारी, कोई मतलब ईमान कोई पैसिव प्रोसेस नहीं, एक्टिव प्रोसेस है, बार बार उसका और अपना ईमान चेक करते रहें और ज़्यादा से ज़्यादा कुरानी कलम दें, अहलत बैत का कलम दें, अगर न देंगे तो मामला मुश्किल है, उसके बाद दुआ करें, क्योंकि सब कुछ करने के बाद भी बहुत मुश्किल है आजकल इस वेस्टर्न वर्ल्ड के अंदर, क्या क्या हरकतें नहीं हो रही हैं, बच्चे एथिस्ट हो जा रहे हैं, बच्चे एथिस्ट हो जा रहे हैं, अगर हिपोक्रेसी कितनी फैल गई है, इफाक कितना आ गया है, तो ये चीज़ें हमारे लिए निशानियाँ, मतलब ये जो गुनाह है होमोसेक्सुअलिटी का, उस ज़माने में तो ऐसा था कि पहली बार हुआ था, आज तो चौतरफ फैला हुआ, ये तो एक पैमाना है कि होमोसेक्सुअलिटी आज चौतरफ फैली हुई, लेकिन इसके साथ जो सार की जो दूसरे बाज गुनाह है वो भी इतने फैले हुए कि आजकल इंसानों कुछ इंसान बेहिस हो गए हैं हर तरह के गुनाह से, एक तरह की बेहिसी छा गई है। ये आखिरी वक्त में हमको चाहिए कि जब उस वक्त के अंदर नबी की बीवी का ईमान साबित का नबी की बीवी ईमान पर न रह सकी, तो आज के ज़माने में क्या होने वाला है, हमारे साथ क्या होने वाला है, जबकि गुनाह चारों तरफ फैले रहे। हमको चाहिए कि हम चौकन्ने रहें, वो चाहिए कि हम जिहाद करें अपने नफ्स से, पहला इस्लाम घर के अंदर, घर में कुरान से बच्चों को तालीम दें, बीवी को तालीम दें कुरान के ज़रिए, क्योंकि अगर कुरान ना पढ़ा तो ईमान उड़ जाएगा। ईमान ऐसी चीज़ है कि उसको संभाल के रखना पड़ता है, उसको बार बार चाहिए कुरान, चाहिए ईमान को, कुरान देना बंद कर देगी ईमान गायब हो जाएगा। अमतरमा अलैहिम मतरा फंदुर कैफाकान आकिबतुल मुजरिमीन, और हमने उन पर मूसलाधार बारिश बरसाई, देखो तो सही कि उन मुजरिमों का अंजाम कैसा हुआ, वो भी उसकी सोडोम की निशानियाँ, ये जगह सोडोम थी, उसी से सोडोम ही लफ्ज आया, वहाँ पर वो जगह बिल्कुल वीरान है, क्योंकि अभी भी उस बार बार कुरान ने कहा कि वो अभी भी उसकी निशानियाँ मौजूद है, तो पत्थरों की बारिश हुई थी, वो पूरी कौम बर्बाद हो गई थी, वो तो रहमत आलमीन आए सरकार उसके बाद अजाब आना बंद हुआ है, लेकिन इसका मतलब नहीं है कि अल्लाह का जहन्नम बंद हो गया या बरज़ख का अजाब बंद हो गया, ये तो सिर्फ एक वक्ती मामला है जो हमको छूट मिली हुई है, लेकिन अल्लाह के अजाब से हम डरें, क्योंकि अगर अल्लाह ने ढील दी है और अजाब नहीं आ रहा तो और डरना चाहिए, बहुत ज़्यादा डरना चाहिए, ढील मिली हुई है, क्या नहीं चाहता है कि हम आयत कुरान में क्या करें और गुनाह कर रहे ताकि हम और अजाब देंगे बाद में, अल्लाह आयत कुरान में इस बार खौफ खाना चाहिए इंसान को कि चौ तरफ इतना हो रहा है उसके बाद अजाब नहीं आ रहा, क्योंकि क्या अल्लाह के सबसे बड़ा मकर अल्लाह का मकर होता है, अल्लाह खैरुल माकरीन, अल्लाह के मकर से डर, क्या कहें वो इला मदीन अखाहुम शुएबा आला या कौम अब्दुल्लाह मा लकुम मिन इलाहिन गैरु قد جاءتكم بينات من ربكم فأوفوا الكيل والميزان ولا ت
تبخس الناس أشياءهم ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ذلك خير لكم إن كنتم مؤمنين. پھر مدین کی طرف شعیب علیہ السلام کو بھیجا گیا, ان کو کہا کہ وہ ان کے بھائی تھے, ٹھیک ہے, وہ وہیں کے باشندے تھے, چونکہ وہ وہیں کے باشندے تھے تو اللہ کو بھائی کا, اور میں پڑھتا ہوں ترجمہ انشاءاللہ پہلے, اور مدائن کی طرف ان کے بھائی شعیب کو بھیجا, انہوں نے کہا اے میری قوم کے لوگوں تم اللہ کی عبادت کرو, اس کے سوا تمہارا کوئی معبود نہیں ہے, تمہارے رب کی جانب سے تمہارے پاس واضح ثبوت آ چکا ہے, لہٰذا ناپ تول کو پورے طور سے انجام دو, اور لوگوں کو چیزیں دیتے وقت کسی قسم کی کمی نہ کرو, اور اسلام ہو جانے کے بعد زمین میں فساد نہ پھیلاؤ, اس میں تمہاری بھلائی اگر تم مومن ہو. تو یہ اللہ مدین احاوہ قال قوم عبد اللہ ما لکم من الہ غیر قد جاءتکم بینات من ربکم, اس میں جو آیت میں جو آیا قد جاءتکم بینات من ربکم سے مراد میزان بحث کری گئے کہ میں واضح نشانیاں لے کے آیا ہوں, جب کہا انہوں نے ترجمہ اس طریقے سے ہوتا ہے کہ میں واضح نشانیاں لے کے آیا ہوں تو اس سے کیا مراد ہے میزان کا, تو بعد میں عذاب تو آیا وہ اس سے مراد نہیں ہو سکتا, کیونکہ یہ جب کہہ رہے ہیں شعیب علیہ السلام عذاب کی پہلے کی بات کر رہے ہیں, تو ضرور کچھ اور بھی نشانیاں وہ لے کے آئے تھے قوم کی طرف, تو پھر اس کے انہوں نے بات کہا کہ میں نشانیاں لے کے آیا ہوں, تو پھر کہا کہ ناپ و تول پورا پورا کرا کرو, اور ناپ و تول پورا کرو, اور لوگوں کو چیزیں دیتے وقت کسی قسم کی کمی نہ کرو, اور اصلاح ہو جانے کے بعد زمین میں فساد نہ پھیلاؤ, اس میں تمہاری بھلائی اگر تم مومن ہو. وہ لوگ جو تھے مدائن کے وہ سیریا میں رہتے تھے, اور وہ پورا بزنس سینٹر تھا, اور ہر طرح کا بزنس ہوتا تھا, یہ لوگ اچھے پیسہ والے لوگ تھے, تو یہ دنیا پرست لوگ تھے, ان کو کچھ نہیں چاہیے تھا سوائے مٹیریل اچیومنٹس کے. تو جب یہ ایسی حرکت کرتے تھے کہ ناپ تول میں کرتے تھے کمی, تو انہوں نے منع کرا, کہا کہ اس طریقے سے تم لوگوں کا حق نہ مارو, زمین فساد نہ کرو. تو اللہ تعالیٰ نے جو جس فطرت پہ انسان کو پیدا کرا ہے, اور جس یونیورس کو اللہ نے جس فطرت پر رکھا ہے, وہ یہ ہے کہ جسٹس ہو. ہماری فطرت میں بھی اللہ نے جسٹس رکھی ہے, اگر ہم جسٹ رہیں گے, اسی لیے امام اعظم آنے والے تاکہ جسٹس پھر آ جائے, اگر ہم جسٹ رہے ہمارے بزنس میں جو بھی بزنس ہم کرتے ہیں, تو حالت یہ بہت مشکل کام آج کے زمانے میں بہت مشکل ہو گیا جسٹ رہنا بزنس میں, مطلب کیونکہ ماحول اتنا خراب ہو چکا, اللہ رحم کرے ہم کو, معاف کرے اللہ. تو اگر جسٹس ہوگی تو سوسائٹی کامیاب ہے, اور سوسائٹی ایزیلی چلے گی, اور جو کہ اللہ چاہتا ہے اس طریقے سے. لیکن اگر ہم نے جسٹس نہیں کری ہمارے جواب سے, تو یہ سسٹم ڈسٹرا ہو جاتا, اور یہ چیز ہم جو طرف دیکھ رہے ہوتے ہیں, پاکستان دیکھ لیا, جو پولیٹیکل لیڈرس ہیں ہر طرف یہی آ رہا ہے, یا گلف کے اندر چلے جائیں سارے کے سارے ڈکٹیٹرز بیٹھے, سارا مال اپنے پاس رکھ لیتے ہیں, ہر طریقے کی بےمانیاں دنیا میں پھیلی ہوئی ہے, اور ہر شخص پریشان ہے. اللہ تعالیٰ چاہتا کہ یہ نہ ہو, ہر آدمی ایمانداری رکھے, تو کیا ہے کہ سب خوش آ رہیں گے. اللہ تعالیٰ کا دیکھیں, جب میں دیکھتا ہوں اللہ سبحانہ تعالیٰ کو, کہ درخت سے پورے آتے ہیں پھل پرفیکٹ, بالکل ہر چیز پرفیکٹ ہوتی ہے, اللہ جو دیتا ہے اس میں پرفیکشن ہے, اللہ نہ ہو آگ دی ہاتھ پاؤں دی, سب پرفیکشن ہے. اور ہم جب ہم کو کچھ کتنا ذمہ داری, تو ہم اس کے اندر ہم بخل کرتے ہیں, شرم آتی ہے کل بس, اس کا ہر کام پرفیکٹ بیوٹیفل, اور ہمارا ہر کام ناقص ہے, کیونکہ ہم لوگوں میں حرص ہے, ہم چاہ مطلب یہ مشکل ہے ہماری, اور اس سے سارے نقصانات جو ہمیں حرص ہے, اور جس طرح سے لوگوں کا حق مار لیں. ولا تاخذ بكل صراط توعدون وتصدون عن سبيل الله من آمن به وتبغونه نهاية وجاء واذكروا إذ كنتم قليلا فكثركم
वंजुर कैफ कान आकिबतुल मुफ्सिदीन। उसके बाद अल्लाह सुब्हान व तआला ने कहा कि और तुम हर रास्ते पर ईमान वालों के खौफ ज़दा करने और उन्हें अल्लाह की राह से रोकने के लिए बैठो और सीधी राह में कभी बर्दाश्त न करने लगो, और वो वक्त याद करो जब तुम थोड़े से थे तो अल्लाह ने तुम्हारी तादाद बढ़ा दी, और ये देखो कि फसाद करने वालों का अंजाम क्या हुआ। इस आयत का जो तर्जुमा पढ़ा, इसका ये इसका खुलासा है कि ये लोग क्या करते थे कि शुएब अलैहिस्सलाम के साथ कुछ लोग थे फॉलोअर्स उनके जो मोमिनीन थे, तो वो जब उनसे मिलने जाते थे तो ये रोका करते थे। इसलिए आयत आई वाला तो खुद भी खुले सरात अदूना, ताकि रस्तों में जाकर ना बैठ जाया करा करो कि तुम लोगों के अल्लाह के रस्ते से रोकते जो कि ईमान ला चुके हैं और उसमें तुम खराबी ढूंढते। फिर कहा कि तुम याद करो जब तुम थोड़े थे तो अल्लाह ने तुमको तादाद ने बढ़ाया, थोड़े से थे तो तादाद ने बढ़ाया। तादाद बहुत ज़रूरी है कौम के लिए, देखें तादाद जब बढ़ती है तो कौम की ताकत बढ़ती है ना। छोटा कंट्री और बड़ा कंट्री फ़र्क होता है ना, छोटे कंट्री कमज़ोर होता है, बड़ा कंट्री ताकतवर होता है, ज़्यादा इंटेलेक्चुअल लोग पैदा होते हैं, ज़्यादा एजुकेशन होती है, बड़ी आर्मी होती है, ज़्यादा रिसर्च होती है, ज़्यादा एफ्लुएंट कंट्री बन जाता है, छोटा सा कंट्री। तो कहा कि देखो तुम पर अल्लाह ने कितना फजल करा कि तुम्हें तादाद बढ़ाया। फिर कहा कि जो वंजुर कैफा कान आकिबतुल मुफ्सिदीन, और तुम देखो मेरे फसाद करने वालों पर अंजाम क्या हुआ, क्योंकि ये लोग जमीन पे फसाद करते हैं। अगर आपने बिजनेस में आपने करप्शन करा दे फसाद जमीन पे, क्योंकि अल्लाह ताला ने चाहता कि ये जमीन अदल और फसाद ना हो, इसी के साथ बाहर भी आएंगे ताकि ये फसाद दूर हो जाए। कहा तो पहले जिन्होंने फसाद करे थे दुनिया में, हक मारे थे लोगों के, जालिमीन थे, बड़े बड़े आगे चले गए, उनका कोई नामो निशान नहीं। आज भी आप सोचो कि इस दुनिया के अंदर कितने बड़े बड़े आए, कोई नाम जानता है उनका, सिवाय इब्राहिम अलैहिस्सलाम का नाम मशहूर है, मूसा अलैहिस्सलाम का नाम मशहूर है, ईसा अलैहिस्सलाम का नाम मशहूर है, सरकार का नाम मशहूर है, एलिजाबेथ का नाम मशहूर है, लेकिन इन इन जो जालिमीन थे इनके नाम कोई जानता भी नहीं है। कहा क्या है? ये हिस्ट्री से गायब हो जाते हैं, हिस्ट्री से गायब हो जाते हैं। मंजूर के फकार आखिर पर मुफ्सिदी वो इन काना ताइफतुम मिनकुम आमनु बिल्लज़ी उरसिलतु बिही व ताइफतुम लम युमिनु फसबिरु हत्ता यहकुमुल्लाह बैनना व हुवा खैरुल हाकिमीन। और उसके बाद क्या कहा उन्होंने, और अगर तुम में से एक गिरोह इस तालीम पर ईमान लाया जिसे देकर मुझे भेजा गया है और दूसरा गुरोह ईमान नहीं लाया तो सब्र से काम लो यहाँ तक कि अल्लाह हमारे दरमियान फैसला कर दे, और वो बेहतरीन फैसला करने वाला। फिर उसके बाद उन्होंने अब वहां पर दो गिरोह गए, एक जो थोड़ा छोटा गुरु था कमजोर सा था ये शुएब अलैहिस्सलाम को के साथ था, दूसरा गिरोह जो था वो कुफार का था। तो कहा कि अगर एक गिरोह ईमान लाया दूसरे गिरोह ने लाया तो ये जो लोग थे ये तो उनको रोकते थे रस्ते से, तक ईजा देते थे, तो बात इतनी बढ़ रही थी कि सोसाइटी में टेंशन चल रहा था, और खुसूसन ये खौफ था कि ये लोग मोमिनीन पे और ईजा देंगे। तो इन्होंने चाहा कि उस टेंशन को कम करें, कहा कि एक गिरोह जब उस पर ईमान लाया और दूसरा गिरोह न लाया तो दोनों गिरोह कहा कि तुम वो सब्र से काम लो जब तक अल्लाह फैसला ना कर दे, सब अल्लाह ने उन्होंने छोड़ दिया। ये नहीं कहा दुआ नहीं करी कि अल्लाह ताला इनको हलाक कर दे, एक उन्होंने न्यूट्रल बन के उन्होंने अपनी बुजुर्गी दिखाई। शुएब अलैहिस्सलाम ने इस आयत में देखते हैं उन्होंने बुजुर्गी दिखाई कि अल्लाह फैसला कर दे, सब्र करो। तो दोनों को सब्र करने का कहा भाई, मोमिन को सब्र इसलिए करने का कहा कि वो थोड़ी सी जमात रहे कुछ बात बढ़ी तो मोमिन का नुकसान होने वाला, और दूसरी जमात को भी नसीब करी कि सब्र करो, उन्होंने भी उसमें अपनी कुछ खैर ख्वाही देखी। तो ताकि दोनों जमातें सब्र करें। قال بنو الذين استكبروا من قومه لنخرجنك شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا او لا تعودن في ملتنا काला अवल कन्ना कारेन। शोहेब के सरदारों ने जो घमंड में मुबतला थे
ये कहा कि ए शोएब, हम तुमको और जो लोग तुम पर ईमान लाए उन्हें अपनी बस्ती से निकाल देंगे, या ये कि तुम्हारी ये कि तुम हमारी मिल्लत पर वापस आ जाओ। शोएब ने जवाब दिया, वाह हम इसको नापसंद करते हो। तो भी जो लोग उसमें जो घमंडी सरदार थे, मुतकब्बिर, ज़्यादातर तो वही लोग थे ना, पैसे वाले, उनकी जमात भी ज़्यादा थी, कहा गया कि या तो इनको जो शोएब अलैहिस्सलाम को जो साथ वाले, या तो इस बस्ती से चले जाएं, या फिर तुम हमारे मिल्लत में वापस आ जाओ। तो उन्होंने कहा क्या, अगर आपको शोएब अलैहिस्सलाम ने कहा अगर हमको बात पसंद न हो, फिर भी ये इस तरह के मजालिम हर वक्त होते आए हैं। मतलब आज या हिंदुस्तान आप सुने कि ये हो रहा ना कि मुसलमानों से कहा जा रहा है कि या तो आप वापस घर वापसी पे आए, या फिर आप पाकिस्तान चले जाए। ये हो रहा ना, यह हर वक्त होता है, हर वक्त इसी इम्तहान मोमिन के होते आए हैं कि या तो आप हमारी मिल्लत मिल जाए, या आप हंस चले जाए। तो ये आजमाइश होती है। अब फिलिस्तीन पे कितना जुल्म हो रहा है, वो कोई बोलने वाला नहीं है, यहाँ तक मुसलमान ही नहीं बोलते हैं क्योंकि मुनाफ़िक़त फैली है ना। इसराइल की क्या मैसेज है, मैसेज यही ना कि आप यहाँ क्यों ठहरे हैं, आप चले जाएं यहाँ से, यही होता है। अगर मोमिन मोमिन का साथ नहीं देता, फिर कौन साथ देने वाला है। उदना फी मिल्लतिकुम बाद इज़ नजाना अल्लाहु मिन्हा वमा काना यकून लना अन नुईद फीहा इल्ला अन यशा अल्लाहु रब्बुना वसिया रब्बुना कुल्ल शैइन इल्मा अलल्लाहि तवक्कलना रब्बना अफ्तह बैनना व बैन कौमिना बिल हक़ व अंता खैरुल फातिहीन। इसके बाद जब उन्होंने ये कहा सरदारों ने, तो जवाब दिया शोएब अलैहिस्सलाम ने, अगर हम तुम्हारी मिल्लत पर वापस आ जाएं, तो उसका मतलब होगा कि हमने अल्लाह पर झूठा इल्ज़ाम लगाया है, जबकि अल्लाह ने हमें इससे निजात दिला दी है। अब हमारे लिए तो इस तरफ पलटना बिल्कुल मुमकिन नहीं है, अल्लाह इल्ला ये कि हमारा रब रबुल्ला ही ऐसा चाहे। हमारे परवरदिगार का कल हर शे पर मुहित है, हमने तो अल्लाह पर ही तवक्कल किया है। ये हमारे परवरदिगार तो हमारे कौम के दरमियान इंसाफ के साथ फैसला करने और सबसे बेहतर फैसला करने वाला है। तो उन्होंने कहा कि अगर हम तुम्हारी मिल्लत में वापस आ गए, तो हमने अल्लाह पर झूठ बोता माना कि जो भी अल्लाह ने कहा वो सही नहीं है, तो ऐसा तो हम नामुमकिन हमेशा नहीं करने वाले, नामुमकिन हमेशा नहीं करना। फिर उसके बाद क्या कहा उन्होंने, मगर ये अल्लाह चाहे, मगर ये कि अल्लाह चाहे, अल्लाह अब अकल देखे हम अल्लाह, मगर ये कि अल्लाह चाहे, मतलब जो हमारा ईमान है, इतनी बुजुर्ग शख्सियत शोएब अलैहिस्सलाम का नंबर है, लेकिन फिर भी अल्लाह के आगे गड़गड़ा रहे कि अल्लाह तू मुझे मेरे ईमान पर साबित, तू रखेगा। सरकार भी कहा करते थे अल्लाह तू मुझे मेरे हाथ पर लम्हे के लिए भी मत छोड़ना, क्योंकि ये ईमान जो है जो भी अल्लाह की तरफ से, वो चाहे तो कुछ भी हो सकता है, ईमान जा सकता है हाथ से। तो कहा गया मगर ये कि जो हमारा अल्लाह चाहे। मेरे आखिरी जमाना हमको भीख मांगना चाहिए अल्लाह से कि अल्लाह ताला हमको हमारी औलाद को हमारी खान वादे को ईमान पर रख, क्योंकि वेस्टर्न वर्ल्ड के अंदर जो तरफ जो निफाक फैला हुआ है, दुनिया के कोने में फैला हुआ निफाक, उससे हमको अल्लाह बचा के रखे। फिर क्या कहा आगे, हमारे परवरदिगार अल हर शे पर मुहित है। फिर आगे बात तफसील बयान करी कि कैसा क्यों है, क्या कि अल्लाह का अल हर शे पर मुहित है, हमारे कलमों के अल्लाह जानता है, वो हर चीज़ में कादिर, वो जो फैसला करता है सही फैसला करता है। अगर लूत अलैहिस्सलाम की बीवी ईमान ना लाई, तो अल्लाह का फैसला था और अल्लाह ने सही फैसला करा था। अल्लाह किसी की कुरान में आया था कि बगैर अल्लाह के इज़्ज़त कोई ईमान न ला सकता, तो शुक्र अदा करें अल्लाह का, जितने सजदे करें करने के अल्लाह ने हमको ईमान पर रखा है इस वक्त कि हम कुरान पढ़ रहा, कुरान सुन रहे हैं, अल्लाह ताला से दुआ है। आज 18 रमज़ान के अल्लाह से दुआ है कि हमारी नस्लों में
नस्लों में विलायत अली चलती रहे, विलायत अली चलती रहे। आज 18 रमजान की सुबह है, विलायत अली बाकी रहे। तो क्या कहा, हमारे परवरदिगार हर शे पर मोहित है, हमने अल्लाह पर ही तवक्कल किया। मोमिनों चाहिए अल्लाह में तवक्कल करें मोमिनीन। फिर क्या कहा, फिर दुआ करी। क्या दुआ करी शुएब अलैहिस्सलाम ने, ये हमारे परवरदिगार तू हमारी कौम के दरमियान इंसाफ के साथ फैसला कर दे, और तू सबसे बेहतर फैसला करने वाला। बुजुर्गी देखेगा उनकी, हेल्थ देखेगा। शुएब अलैहिस्सलाम ने ये नहीं कहा कि उनको तू बर्बाद कर दे, कफ्फार को बर्बाद कर दे, ऐसा नहीं कहा। क्या कहा कि इंसाफ से इसके साथ फैसला कर दे, और तू सबसे बेहतर फैसला करने वाला। ये कुछ सबर था, सबर था। ये सरकार ने भी कभी लोगों पर, ये आले भवन ने कभी किसी बदबुआई नहीं करी। ये उनकी अजमत थी। हमको भी सीखना चाहिए, हमें वो बुजुर्गी पैदा होना चाहिए, किसी के लिए बुरा नहीं सोचो। क्योंकि अल्लाह तो बेहतर फैसला करने वाला था ना, वो मैंने हमेशा अल्लाह पे छोड़ दिया करा कर। अल्लाह देखता हमारे दिलों के अंदर। وقال ملأ المدينة كفروا من قومه لئن اتبعتم شعيبا انكم اذا لخاسرون. उनकी कौम के जिन सरदारों ने शोएब की बात का इनकार कर दिया था, ये कहा कि अगर तुम लोगों ने शोएब की पैरवी की तो तुम यकीनन तुम खसारे में रहोगे। खुसूसन जो उनकी जो पैरोकार थे उनको वार्निंग दी सरदारों ने कि अगर तुमने शोएब की पैरवी करी, इत्तबा करी, तुम खसारे में रहोगे। तो दो तरह की पैरवी की बात थी इसमें। एक पर था कि ये था कि शहर से निकाल गए, तो कहा अगर तुम शहर से बाहर निकले गए तो तुमके साथ मत जाना, नुकसान होगा। तो या ये दूसरा पैरवी से मुराद ये कि तुम ईमानदार कायम रहे तो तुम्हारे लिए नुकसान है। दोनों तरह से उनको डराया। तो उन लोगों को भूचाल ने आ लिया और वो अपने घरों में ओंधे पड़े रह गए। अल्लाह का तो अजाब आया, भूचाल आया, वो ओंधे पड़े रह गए। अल्लाह का ये बाबा कुरान में लफ्ज आया दार ही जाफी में, ओंधे पड़े हुए थे घरों में। मतलब ये होता है दो दिन की दुनिया के लिए इंसान सब भूल जाता है, फिर वापस खुदा के पास चले जाता है, और उसके बाद हमेशा के लिए वापसी अल्लाह की तरफ हो जाती है। الذين كذبوا شعيبا كأن لم يغنوا فيها الذين كذبوا شعيبا كانوا هم الخاسرون خاسرين الذين كذبوا شعيبا كأن لم يغنوا فيها الذين كذبوا شعيبا كانوا عنهم خاسرين جن لوگوں نے شعيب جھٹلایا تھا ایسے برباد ہو گئے گویا کبھی آباد ہی نہ تھے जिन्होंने शोएब को तकजीब की थी वो सब के सब खसारे में रहे। जब एक बार जब भूचा रहा था तो सब खत्म हो जाता है, नाम निशान लग रहा, कौम आई ईजादी जो भी करी दुनिया के फायदे लेने के लिए, उसके बाद जब ख़त्म हुई तो नाम निशाना था, चलेगा अल्लाह के पास, वो बोलो खसारा रहेगा, क़यामत के दिन उनको आज़ाब है। तो तवल्ला अनु व खाला या कौमी लक़द अबलग़तुकुम रिसालाति रब्बी व नसहतु लकुम फकैफ़ आसा अला कौमिन काफ़िरीन। तो शोएब ये कहते हुए उन बस्तियों से रवाना हो गए कि एक बरादरान कौम मैंने अपने रब की पैगाम तुम तक पहुँचा दिए और तुम्हें अच्छी तरह नसीहत भी की, अब मैं ऐसी कौम की हलाकत का अफसोस क्यों करूँ जो कबूल हक से इनकार कर दिए। उसके बाद अफसोस कहा कि मैं क्यों अफसोस कर रहा हूँ, बस्ती छोड़ के चलेगा, जबकि मैं कहा कि मैंने अपनी रिसालत पूरी पूरी पहुँचा दी थी, पैगाम मैंने पूरे पहुँचा दिए थे और तुम्हें अच्छी नसीहत भी की थी, लेकिन मैं ऐसे कौम के लिए क्यों अफसोस करूं जो कि हक को कबूल नहीं करती है। तो अमर भी मारूफ रहा उनको जब तक ही होता है, जब तक कि कोई उसको कबूल करे और इनकार करते तो फिर बात खत्म हो जाती है, बात खत्म हो जाती है। ये शोएब अलैहिस्सलाम थे कि उन्होंने अमर भी मारूफ करा, महम उनका करा, कौम खिला हो गई और शोएब अलैहिस्सलाम आसानी से चले गए। इमाम हुसैन को देखें आप, उलम तकियान को देखें आप,
इमाम हुसैन को देखें, मौला मुत्तकियान को देखें, अमर बिन मारूफ करते रहे, नहा में मुनकर करते रहे, और यहाँ तक के लोगों में रहे, लोगों के बीच में रहे, दोनों को देखें आज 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 ठहरा रमजान है, मौला मुत्तकियान परेशान हुआ होते थे आखिर में, जब इतने परेशान हो गए थे कि अल्लाह सुब्हान तआला मुझे दुनिया से उठा ले, ये लोग इराक़ी मेरी बात नहीं सुनते हैं, और इस तरीके से लेकिन मौला छोड़ के ना गए, मौला छोड़ के ना गए, और सिर्फ सब्र करा। इमाम हुसैन को देखिए, आप मालूम था कि शहीद हो जाएंगे, लेकिन अमर बिन मारूफ न रुका उनका, उनकी ये दर्जा है अहले बैत का, मोमिनीन देख रहे हैं अब दर्जा किस तरीके से है कि वहाँ तो पूरी कौम हलाक हो गई, और यहाँ पर कौम हलाक नहीं हुई, कौम हलाक नहीं हुई, बल्कि मौला शहीद हो गए। अल्लाह रब्बुल आलमीन, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।